हेलो व्यूवर्स, मैं हूं मैमूना मुस्लिमा। इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने जा रही हूं नज़ला, जुकाम और खांसी। नज़ला और जुकाम की निस्बत खांसी एक खतरनाक कैफियत है, क्योंकि ये बजाते खुद एक मर्ज नहीं है बल्कि निज़ाम तनफ्फुस में होने वाले इन्फेक्शन की वजह से होती है, या यूं कह लें कि ये सांस की बीमारियों में से एक बीमारी है। खांसी दो तरह की होती है, खुश्क और बलगमज़दा। इसकी वजूहात निज़ाम तनफ्फुस में इन्फेक्शन, नमूनिया, शदीद एलर्जी, गर्दो गुबार, धुआं या तेज खुशबू वगैरह है। बाज़ औक़ात सर्दियों की वजह से भी ये बीमारियां लाहक होती हैं। बच्चों और बड़ी उम्र के लोगों में ये अमूमन हमला करती हैं, क्योंकि बच्चों और बड़ों में कुव्वत मुदाफ़ियत की कमी होती है, इसलिए ये उन पर आसानी से हमलावर हो जाती हैं। अगर खांसी पुरानी हो या रुक ना रही हो तो इसके असबाब मालूम करने के लिए किसी माहिर डॉक्टर से रजू करना चाहिए, क्योंकि ये खांसी कुछ खतरनाक बीमारियों की अलामत भी बन सकती है, जैसे टीबी, नमूनिया, दमा वगैरह। रही बात नज़ला और जुकाम की, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम इब्तदाई मराहिल में घरेलू चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए इन बीमारियों पर कैसे काबू पा सकते हैं। अगर जुकाम हो जाए तो 1 चम्मच शहद में आधा चम्मच लीमू का रस मिलाकर वक्फे वक्फे से चाट लें। 1 या 2 रोज में जुकाम ठीक हो जाएगा। अगर जुकाम के असर महसूस हों तो रात को 4-5 काली मिर्चें पानी के साथ निगल लें, जुकाम से बच जाएंगे। अगर जुकाम सर्दी से हुआ हो तो अदरक के पानी में शहद हम वजन मिलाकर चाट लें। 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का पानी मिलाकर वक्फे वक्फे से चाट लें, जुकाम ठीक हो जाएगा। काले चनों का शोरबा चिकनाई हटा के पीने से जुकाम जल्दी ठीक हो जाता है। जुकाम में पकोड़े खाएं या बेसन का हलवा खाएं तो बहुत फायदा होता है। दायमी जुकाम के लिए 10-15 दिन तक निहार मुंह 1 पाव शतूत और 2 माशा खमीरा गाव जुबान खाएं तो दायमी जुकाम ठीक हो जाएगा। जुकाम की शिद्दत को कम करना हो तो कुलंजी को तवे पर भूनकर सूंघें। नज़ले के इलाज के लिए नीम गर्म दूध में 1 चम्मच रोगने कद्दू शीरी मिलाकर सुबह और शाम पिएं। नज़ला जुकाम के इलाज के लिए उबले हुए पानी में नीम के ताज़ा पत्ते डालकर जोश दें और सर पर तौलिया रखकर भांप लें और लंबे लंबे सांस लें। यकीनन नज़ला और जुकाम में अफाका होगा। खांसी के इलाज के लिए पानी में 2 टुकड़े लहसुन के उबाल कर पिएं, खांसी ठीक हो जाएगी। पुरानी खांसी में शहद के साथ थोड़े से चिलगोज़े खाएं, अफाका होगा। उबले हुए अंडे की जर्दी को शहद में मिलाकर खाने से खांसी ठीक हो जाती है। रात को सोने से पहले दूध में जलेबियां डालकर खाएं, खांसी बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। सरसों के तेल में 2 लौंगे और लहसुन के 2 टुकड़े अच्छी तरह पकाएं। इस तेल को नीम गर्म करने के बाद गर्दन पर और कानों के पीछे अच्छी तरह मालिश करें। 2-3 बार ऐसा करने से खांसी ठीक हो जाएगी। खुश्क खांसी हो तो गर्म दूध में देसी घी 1 चम्मच डालकर पिएं, आराम आ जाएगा। अगर किसी को पुरानी काली खांसी हो तो केले के पत्ते खुश्क कर लें और किसी साफ बर्तन या कढ़ाई में जलाकर इसकी राख को शहद में मिलाकर मरीज को दिन में 2-3 बार आधा चम्मच खिला दें। इंशाल्लाह काली खांसी ठीक हो जाएगी। दहकते हुए कोलों पर शक्कर डालकर नाक के जरिए धुआं अंदर खींचने से रुका हुआ जुकाम और रेशा खारिज हो जाता है और दिमाग का बोझलपन खत्म हो जाता है। खुश्क खांसी के इलाज के लिए मिश्री, बादाम की गिरियां और मुनक्का हम वजन खा लें या इस सफूफ की छोटी छोटी गोलियां बनाकर चूसते रहें। बहुत जल्द खुश्क खांसी खत्म हो जाएगी। गंदम के आटे को छान कर इसे पानी में अच्छी तरह उबालें, फिर इसे छान कर इसमें थोड़ी सी चीनी या शक्कर मिलाकर पिएं, खांसी से आराम आ जाएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक्स। उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, तो इसको लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज।